जब जिद हो कि अब कभी पीछे मुड़कर नहीं देखूंगा, तो जहां हम चाहेंगे ये जिंदगी हमें वहीं तो लेकर जाएगी। जब जिद हो कि जिम की मेंबरशिप हो या स्कूल की भरी हुई फीस, ऑफिस में मिले हुए वर्किंग डेज हो या छुट्टियों में मिली हुई वो ठंडी ठंडी ब्रीज, मैं जो मिलेगा जैसा मिलेगा उसका भरपूर इस्तेमाल करूंगा। एक दिन भी मैं अपनी जिद से टस से मस नहीं होऊंगा। दिल टूटे या मेरा ये नश्वर शरीर, अब फिर कभी मैं अपने इस हौसले को कम नहीं होने दूंगा। तो हर जश्न हर त्योहार बस तेरे लिए ही तो मनाया जाएगा। जब जिद हो कि थकूंगा नहीं, झुकूंगा नहीं, मौसम कैसा भी हो मैं अपने रास्ते से हटूंगा नहीं। जब जिद हो